हाय गाइज, वेलकम टू आवर यूट्यूब चैनल। तो गाइज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप ऑब्जेक्ट साउंड इफेक्ट कैसे डाउनलोड करेंगे। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों जब भी आप वीडियो रिकॉर्डिंग करके एडिट करते हैं वहाँ पर कुछ आपको साउंड इफेक्ट लगाना होता है। तो गाइज वहाँ पर जब भी आप कोई ऑब्जेक्ट को शो कर रहे होते हैं या स्लाइड कर रहे होते हैं, वहाँ पे एक साउंड इफेक्ट लगता है। उस साउंड इफेक्ट को बोला जाता है ऑब्जेक्ट साउंड इफेक्ट। तो गाइज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप ऑब्जेक्ट साउंड इफेक्ट कैसे डाउनलोड करेंगे, कौन सी वेबसाइट से डाउनलोड करना है आपको, और आप यूट्यूब के वीडियो के लिए या किसी भी वीडियो के लिए आप पर्सनल यूज कर सकते हो उस साउंड इफेक्ट का। आपको किसी भी प्रकार का कॉपीराइट स्ट्राइक या क्लेम नहीं आएगा। तो गाइज आपको क्या करना है, इस वीडियो को लास्ट तक देखते रहना। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं, आप बने रहिए इस वीडियो में लास्ट तक। तो गाइज अब आपको क्या करना है, यहाँ पे क्रोम ब्राउजर ओपन करना है और आपको यहाँ पर सर्च बार में टाइप कर लेना है ऑब्जेक्ट ऑब्जेक्ट साउंड इफेक्ट। ऑब्जेक्ट साउंड इफेक्ट देने के बाद गाइज जो पहला वेबसाइट होगा वो होगा गाइज पिक्सावे का। और गाइज यहाँ पे आपको फ्री में मिल जाता है साउंड इफेक्ट। तो चलिए गाइज मैं आपको दिखाता हूँ कि आप कैसे डाउनलोड करेंगे। तो गाइज आपको क्या ना इस पर क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करने के बाद गाइज यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत सारा साउंड इफेक्ट है। तो गाइज जो भी आपको साउंड इफेक्ट चाहिए आपको क्या करना है, यहाँ पे सर्च का आइकन दिख रहा होगा गाइज यहाँ पे, तो इस सर्च वाले पे क्लिक करके आपको सर्च कर लेना है। तो चलिए गाइज मैं आपको सुना देता हूँ साउंड इफेक्ट। बहुत सारा साउंड इफेक्ट गाइज यहाँ पे आपको मिल जाता है। अगर आप चाहते हैं कि कुछ और साउंड इफेक्ट डाउनलोड करने के लिए तो गाइज आपको करना है सर्च आइकन पे क्लिक करना और यहाँ पे आपको टैप कर लेना। तो चलिए गाइज मैं यहाँ पे दिखा देता हूँ रेन का। रेन देके गाइज मैं सर्च मार रहा हूँ यहाँ पे। तो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हैं सॉफ्ट रेन एम्बियंट। तो चलिए गाइज हमें सुन लेता हूँ। तो चलिए गाइज यहाँ पे देख सकते हैं आप बहुत सारा साउंड इफेक्ट आ गया है। तो चलिए हम इसको प्ले करके सुन लेते हैं। तो गाइज अगर आपको यहाँ से आपके मनपसंद का साउंड इफेक्ट मिल जाता है तो गाइज आपको करना है इस एरो पे क्लिक करना है और आप यहाँ से देख सकते हैं ऊपर डाउनलोड हो रहा है। तो गाइज यहाँ पे आप देख सकते हैं क्रेडिटिंग इज नॉट रिक्वायर्ड बट लिंकिंग बैक इज ग्रेटली अप्रिशिएट एंड अलाउ म्यूजिक ऑथर टू गैन एक्सपोज यू कैन यूज दिस फॉलोइंग टेक्स्ट। तो गाइज आपको कहना है ये जो टेक्स्ट है गाइज इसको कॉपी कर लेना है यहाँ से और आप अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देना है। तो चलिए गाइज मैं आपको दूसरा वेबसाइट दिखाता हूँ जो कि वो भी बहुत मस्त वेबसाइट है गाइज साउंड इफेक्ट के लिए। तो गाइज आपको आ जाना इस वेबसाइट पे। इस वेबसाइट पे आने के बाद आपको यहाँ पे देख सकते हैं मेन्यू है। तो गाइज आपको कहना है इस पर क्लिक कर लेना है। इस पर क्लिक करने के बाद गाइज आपको यहाँ पे मिल जाता है साउंड इफेक्ट। तो गाइज आपको कहना है इस पर क्लिक करना है साउंड इफेक्ट पे। साउंड इफेक्ट पे क्लिक करने के बाद गाइज यहाँ पे आपको बहुत सारा साउंड इफेक्ट मिल जाता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं गाइज ब्लॉकबस्टर मूवी क्वालिटी रॉयल्टी फ्री साउंड इफेक्ट फॉर विडिंग योर प्रोजेक्ट इन लाइफ। तो गाइज यहाँ पे आपको रॉयल्टी फ्री साउंड इफेक्ट मिल जाता है। तो चलिए गाइज मैं आपको साउंड इफेक्ट सुना देता हूँ। तो गाइज यहाँ पे आपको मिल जाता है कैटेगरी कि आप कौन सा कैटेगरी का डाउनलोड करना चाहेंगे साउंड इफेक्ट। तो चलिए गाइज यहाँ पे आप देख सकते हैं बर्ड। तो चलिए हम बर्ड्स का ले लेते हैं। तो गाइज अगर आपको साउंड इफेक्ट पसंद आ जाता है तो आपको क्या करना है, डाउनलोड पे क्लिक करना है। डाउनलोड पे क्लिक करने के बाद गाइज आपको यहाँ पे क्या करना है, प्रीमियम डाउनलोड जो गाइज इस पर क्लिक करके आपको MP3 सेलेक्ट करना है। और गाइज यहाँ पे आप देख सकते हैं रजिस्टर टू डाउनलोड। तो गाइज आपको सबसे पहले रजिस्टर कर लेना है यहाँ पे। उसके बाद आप देख सकते हैं एंड एक्सेस अनलिमिटेड डाउनलोड्स। तो गाइज यहाँ पे आप एक्सेस कर पाएंगे प्रीमियम वाले को, वो भी फ्री में। तो गाइज यहाँ से आप देखते हैं एक्सेस टू प्रीमियम लाइब्रेरी रॉयल्टी फ्री लाइसेंस नो एट्रीब्यूशन रिक्वायर्ड। तो गाइज यहाँ पे कुछ भी रिक्वायर्ड नहीं है, आप यहाँ से डाउनलोड करके आप अपने वीडियो के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए गाइज मैं आपको तीसरी वेबसाइट दिखाऊंगा जो कि मस्त वेबसाइट है साउंड इफेक्ट के लिए। तो गाइज आपको आ जाना है mixkit.co पे। और गाइज यहाँ पे आप देख सकते हैं साउंड इफेक्ट है गाइज। तो गाइज आपको क्या करना है, इस पर क्लिक कर लेना है। तो चलिए गाइज मैं इस पर क्लिक कर लेता हूँ। इस पर क्लिक करने के बाद गाइज यहाँ पे आपको
प्रीमियम वाला साउंड इफेक्ट मिल जाता है। तो गाइज अब आपको क्या करना है, यहाँ पे ऊपर आना है। ऊपर आप यहाँ पर देख सकते हैं ट्रांजिशन। तो गाइज आपको क्या इस पर क्लिक कर लेना है। और गाइज अब आपको यानी आप इस पर क्लिक करेंगे और यहाँ से आप सेलेक्ट कर लीजिए कि आप किस चीज़ के लिए साउंड इफेक्ट चाहिए। तो जाइए जैसे गाइज आप देखते हैं ग्लिच के लिए, तो आपको ग्लिच पे क्लिक करना है। और ग्लिच का जो है गाइज ट्रांजेक्शन के लिए है वो। तो गाइज यहाँ पे आपको बहुत बेहतर सा मिल जाता है। तो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हैं, अगर आप अपने वीडियो में ट्रांजैक्शन लगाते हैं तो गाइज उसके लिए आपको इस पर क्लिक करना। और आप जो भी ट्रांजैक्शन आप अपने वीडियो में लगाते हैं उसका साउंड इफेक्ट आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए गाइज हम यहाँ से कर लेते हैं स्लाइड का। तो गाइज स्लाइड पे हमने क्लिक किया तो स्लाइड से रिलेटेड यहाँ पे साउंड इफेक्ट आ गए। तो चलिए गाइज हम प्ले करके सुन लेते हैं। तो गाइज ये स्लाइड का साउंड इफेक्ट है। तो गाइज यहाँ से आपको क्या बहुत सारा साउंड इफेक्ट मिल जाता है। ऊपर में आपको कुछ कैटेगरी मिलता है। यहाँ पे गाइज आप जिस कैटेगरी का चाहिए आप उस कैटेगरी का साउंड इफेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए गाइज मैं आपको सुना देता हूँ यहाँ पे कैमरा का। तो गाइज कैमरा पे क्लिक करना आपको, और कैमरा का रिलेटेड ही यहाँ पे साउंड इफेक्ट आया होगा। तो चलिए गाइज हम प्ले करके सुन लेते हैं। तो गाइज अगर आपको साउंड इफेक्ट अच्छा लगता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे डाउनलोड का जो एरो है गाइज आपको इस पर क्लिक कर लेना है। तो गाइज आपको क्या ना डाउनलोड के एरो पे क्लिक कर लेना। तो चलिए गाइज मैं डाउनलोड करके दिखाता हूँ। तो गाइज यहाँ पर आप देख सकते हैं ये डाउनलोड हो गया है। तो दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाइए, ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो अपलोड करूँ तो उस वीडियो को नोटिफिकेशन आप तक पहुँच पाए। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, आपका दिन शुभ हो।